अस्सलामुअलैकुम जी नाज़रीन, यूट्यूब में गए और दो दरिया आए हुए शिकार पे। शिकारी भी बहुत आए उधर भी आया हुआ है, आगे पीछे बहुत शिकारी आए हुए, डोरी बहुत लगाई माशाल्लाह, रश ही रश लगा हुआ है। इंशाल्लाह भी देखते हैं, कुछ आने वाना लगे तो आपको दिखाए। ये इतनी सारी बोइयाँ ये ज़ाया हो गई है, रात हो गई है, कोई शिकार आज दो दरिया से नहीं लगा। पानी जुआर है, इसका मतलब ये कि जुआर में मछली नहीं लगी। तो ये चारा यहाँ पे हम छोड़ के जा रहे हैं, बेचारा कुत्ते बिल्लों को नसीब होगा इंशाल्लाह। नेक्स्ट वीडियो का हमारा इंतजार करें।